पता है दोस्त, केटीएम चलाने में एक अलग मजा है, लेकिन इसमें एक प्रॉब्लम भी आता है। जैसे हम गाड़ी चला रहे हैं तो बहुत सारा खट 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 आवाज कर रहा, पता नहीं क्या प्रॉब्लम आया होगा। लेकिन जाते हैं सर्विस सेंटर और चेकआउट करते क्या प्रॉब्लम आया होगा। मेरा अंदाज से जैसा लग रहा है कि इसका शायद चेन सॉकेट या चेन में कोई प्रॉब्लम हुआ होगा। जब भी आरपीएम में पार करे पूरा आवाज कर रहा, पता नहीं क्या प्रॉब्लम आया होगा। और बाइक तो बहुत बीस्ट है ये है। तो चलो सीधा चलते और दिखाते क्या प्रॉब्लम आया होगा। नए वीडियोस में बने रहना। जो भी नया बंदा प्लीज एक लाइक कमेंट शेयर सब्सक्राइब, और अगर फेसबुक से देख रहे हो तो फॉलो जरूर कर लेना याद से। चलो लेट्स गो। तो भाई लोग फाइनली हम आ चुके हैं धनबाद स्टेशन पार, यानी कि धनसार मोड़ के पास। ठीक है, यही में केटीएम का सर्विस सेंटर आपको पता ही है। और चलो मेरे साथ बने रहो वीडियोस में और बताना जरूर कैसा लग रहा वीडियो, कैसा रहा एक्सपीरियंस। ओह माय गॉड, ये तो बीच में कुछ दे रहा हो, वाह क्या ही बताया जाए। कोई दिक्कत नहीं फिलहाल। लो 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 लो। तो भाई बताओ किसी को गाड़ी चला के वो सुकून मिलता है। जैसे हम पागल गाड़ी पकड़ू है, बहुत गाड़ी चलाने में मजा नहीं। जितना आप लोग बोल उतना चला देंगे, गरगना के सारा दिन सारा रात चलाते रहो, बड़ा मजा लगता है गाड़ी चलाने में। मेरा क्या दिया। और कमेंट में बता किसका क्या कौन कौन से ड्रीम बाइक है, जरूर बताना कमेंट सेक्शन पे। ठीक है, याद से जरूर बताना किसका इसका ड्रीम बाइक है, कौन सा बाइक। जो बहुत किसी का रहता है यामाहा का, बहुत किसी का रहता है रॉयल एनफील्ड का, जैसे मेरा केटीएम का, बहुत किसी का दूसरा हवा से वगैरह। आप लोग जरूर बताना कौन कौन सा आप लोग का ड्रीम बाइक है, और आपके पास क्या क्या बाइक है, और कितना आप लोग टॉप स्पीड चढ़ाए हो। ठीक है, ये टर्निंग पॉइंट शायद हमको कौन सा गली में घुसना पड़ेगा, ये गली। फिलहाल तो ये केटीएम का सर्विस सेंटर नहीं है, जो वहाँ पे काम करता था, मतलब वो भाई यहीं पे है, क्योंकि वहाँ जो करता है वो बहुत हाई कॉस्ट करेगा और कुछ करता है नहीं फिलहाल, यही कारण। अगर यहाँ तो गाड़ी घुस गया, कॉल करना पड़ेगा। राइट, बोलते हैं यहाँ तो गाड़ी है। चलो गाड़ी का ऑनर तो आ गया फिलहाल, और हम चलते सीधा अपना गाड़ी अंदर लेके, क्योंकि तुमको बनाना है फिश। समझ में आया क्या? हाँ? और आगे पूरे अंदर ले चल जाते हैं मेरा वापस। आगे फाइनली तो भाई लोग फाइनली आ चुके हैं, और देखो मेरा गाड़ी लग चुका है यहाँ पे। और भैया क्या प्रॉब्लम है बताइए थोड़ा। चैन का प्रॉब्लम है। चैन का प्रॉब्लम है ना, तो चलिए भैया फाइंड कर लिए कि क्या प्रॉब्लम। भैया ऐसे मैकेनिक नहीं बन गए, सब फाइंड कर लेते 1 सेकंड में। तो चलिए भैया बनाइए अब आराम से बढ़िया से एकदम। यहाँ पे पुराना गाड़ी सेल होता है, यहाँ सेल होता है गाड़ी। जिसको गाड़ी चाहिए, देखो कौन कौन सा, ये कौन सा कंपनी का है, होंडाई है और महिंद्रा। जिसको गाड़ी चाहिए एकदम आ जाना, हमसे कांटेक्ट करना और मिल जाएगा सीधा बाइक एनी एकदम हेवी डिस्काउंट में। यहाँ पे मतलब ये पार्किंग लगाता है यहाँ पे। अच्छा। बाहर में गाड़ी सब अभी निकलेगा टोटल सारा। अच्छा है, मतलब जिसको चाहिए कार वगैरह, मतलब पार्किंग लगाता है यहाँ पे। चलो आप ठीक।
तो भाई लोग फाइनली चैन वगैरह क्लीन हो चुका है, भैया पूरा फिनिश कर रहे हैं। अब इसको वॉशिंग में भेजेंगे और वॉशिंग के बाद देखते हैं इसका लुक। ठीक है, पूरा कंप्लीट हो चुका है। आप लोग चेकआउट करो और बताओ कैसा लग रहा है बाइक मेरा। ठीक, वीडियो कैसा लगा बताना कमेंट सेक्शन पे। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो पे। बाय बाय, टेक केयर।